Hello everyone, I'm Brian. Today I'm reacting to the top 10 most luxurious train in India. Be amazed. So this was a request to do a request. If you have a request, please leave it in the comments below. Please leave the title of the video, the channel name, and the length of the video. That way I can search for it and add it. If you put the link of the video, it might get put for held for review from YouTube and I won't be able to see it. So anyways, let's go ahead and get started. Well, I guess before we get started, I actually, me and a friend was talking about taking a train to go to a place, not because we don't have transportation, but just to do something different. You know, I've never been on a train, so amazingly enough, let's see what luxurious train is. I will never ever be able to afford it. I'll probably sit in economy and have sit like this, like, oh man, this is so tiny. You know, no room to spread out. इंडिया की टॉप 10 लग्जरी ट्रेन। It's in English. ट्रेन से भागकर उतरना या ट्रैक्स पर चलना खतरनाक है। सावधान रहें, सुरक्षित रहें। आखिरी बार आपने ट्रेन का सफर कब किया था? Never. आपका आपके अपने चैनल टॉप 10 पर एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत है। आज हम बात करेंगे इंडिया की टॉप 10 ऐसी लग्जरी ट्रेन्स के बारे में जिनका सफर करके आपको राजाओं महाराजाओं सा महसूस होगा। ना सिर्फ ये ट्रेन्स भारत की शान है, बल्कि इनका नाम दुनिया की सबसे लग्जूरियस ट्रेन्स में गिना जाता है। इन सारी ट्रेन्स के सफर में प्रकृति का सौंदर्य बसता है और आपको इसका अनुभव जरूर करना चाहिए। And sorry, I can't understand what he's saying, so I'm reading, I'm pausing based on whenever it switches. And that's the thing too, is the fact that just sit back and enjoy the scenery as you go by. The bad thing about riding on trains, you have no control where to stop, so you just kind of have to go with the flow. Whereas when you're driving there, you can stop. It's like, oh, that's a nice place. Let's go stop by and hang out over there. You know, different experiences. I've never been on a train. I want to experience it, hopefully. लेकिन आपकी खुद की खरीदी हुई टिकट के साथ, और कुछ टिकट्स इतनी महंगी हैं कि शायद इन्हें खरीदने के लिए मुझे अपनी किडनीज भी बेचनी पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। 10. हेरिटेज ऑन व्हील्स। इंडिया की सबसे पुरानी लग्जरी ट्रेन्स में से एक हेरिटेज ऑन व्हील्स राजस्थान की धरोहर की सैर करवाती है। इसके कई कंपार्टमेंट्स पैलेस ऑन व्हील्स से लिए गए हैं और इसलिए इसकी शान और शौकत में कोई कमी नहीं है। इसका रूट राजस्थान के बीकानेर, नवलगढ़ और पूरे शेखावटी हिस्से से होकर गुजरता है। इस बेहद खूबसूरत ट्रेन में सफर करने का किराया 10,000 से 20,500 रुपए के बीच है। I don't know what that converts to in American and US dollars. But yeah, this is also another thing to talk about, where you rent out cabins and you take like a really long train so that you can sleep on a. That'd be interesting to sleep in a train. Although I've seen buses do the same thing. I believe it's in Japan. Again, back in 2018, we were talking about going to Japan, just seeing the different things in Japan. Like there are buses like this where they have beds that fall down. हेरिटेज ऑन व्हील्स हफ्ते में केवल 2 दिन जयपुर से चलती है। शाही कैबिन्स, कॉन्टिनेंटल लोकल रेस्टोरेंट्स और आलीशान बार्स इस ट्रेन को हर तरह से लग्जरी बनाते हैं। 9. पंच तख्त दर्शन ट्रेन। ये ट्रेन खास तौर पे सिख समाज के लिए बनाई गई है, जिसमें बैठकर व्यक्ति एक ही बार में देश के 5 प्रमुख गुरुद्वारों के दर्शन कर सकता है। ट्रेन में पंजाबी संस्कृति की झलक साफ साफ दिखाई देती है। इस ट्रेन का रूट दिल्ली से अमृतसर, सरहिंद और भटिंडा तक का है और ये सफर केवल 4 दिनों में तय कर लिया जाता है। आप सोच रहे होंगे पाउंटा और नांदेड़ साहिब का क्या? तो फिक्र ना करें, इस ट्रेन के पैकेज से दोनों जगहों तक फ्लाइट से पहुंचाया जाता है और वापस दिल्ली भी लाया जाता है। वैसे इस ट्रेन को शायद लग्जरी ना कहा जाए, लेकिन ये अपने आप में एक सबसे अनोखी और अलग ट्रेन जरूर है। 8. I wish we got to see the inside of that one. I thought it must have misread it, or I thought it was like a train that's themed in specific cultures, and that would be pretty cool. I've not seen that. परिनिर्वाण एक्सप्रेस, ये एक स्पेशल लग्जरी ट्रेन है जो बौद्ध भारत का दर्शन कराती है। इस आध्यात्मिक ट्रेन में मालाएं पहनाकर स्वागत किया जाता है और मुफ्त में बौद्ध साहित्य भी दिया जाता है। इस ट्रेन का सफर भगवान बुद्धा के जीवन पड़ाव के साथ साथ चलता है। उनके जन्म के स्थान से लेकर उनके निर्वाण स्थान तक ये ट्रेन सब जगह ले जाती है। दिल्ली से बिहार और नेपाल तक जाने वाली ये देश की चुनिंदा
इंटरनेशनल ट्रेन्स में से एक है। क्योंकि ये ट्रेन नेपाल तक जाती है, इसलिए यात्रियों के पास वीजा होना जरूरी है और ये बॉर्डर पर आसानी से उपलब्ध भी हो जाता है। इस ट्रेन में 7 दिनों के पैकेज के लिए फर्स्ट क्लास के 75,000 और सेकंड क्लास के 60,000 रुपए लगते हैं और भारतीय नागरिकों को 10% की छूट भी मिलती है। यात्रियों को कोई असुविधा ना हो, इसलिए एक हिंदी भाषी अटेंडेंट भी दिया जाता है। सारे बौद्ध तीर्थों तक कम समय में और आसानी से पहुंचने का बेहतरीन साधन है। 7. This is a problem with reading subtitles. I try to look up and explore the scenery so I can see what's going on and read at the same time. रॉयल ओरिएंटल ट्रेन। रॉयल ओरिएंटल ट्रेन इंडिया की सबसे पुरानी लग्जरी ट्रेन है, जो ब्रिटिश राज के दौरान शुरू की गई थी। 1855 से चलने वाली ये ट्रेन दिल्ली से चलकर राजस्थान और गुजरात के हर बड़े शहर तक का सफर तय करती है। इस 5 स्टार ट्रेन में शानदार कैबिन्स, कई तरह का खाना बनाने वाले रेस्टोरेंट और I'm sorry. They keep talking about food in this place like restaurants. Like, oh man. I want to ride a train just to experience the food. Hopefully, I don't think it's going to be as bad as airplane food, though. I don't think anyone can beat. I don't think anyone can beat that. But man, do you see those dishes look amazing? एक बार भी है। इसके अलावा अगर आप बोर हो जाते हैं तो इसमें एक लाइब्रेरी भी है जो हर समय आपके लिए खुली है। एहसास कीजिए कि 5 स्टार होटल का जो कुछ भी वहाँ होता वो सब इस ट्रेन में मौजूद है। इसके लग्जूरियस कैबिन्स में एसी, टीवी, डीवीडी और पर्सनल बाथरूम भी होते हैं और इसकी खास बात ये है कि ये हमेशा समय पर चलती है। इसकी एक टिकट की कीमत 8,000 रुपए प्रतिदिन है, जो इतने आरामदायक सफर के लिए कोई ज्यादा नहीं है। You know, when I said personal bathroom, I never thought about that. So if I ride a train, I guess we're gonna have a shared bathroom. And AC, which is interesting. Again, I never really thought about, like, is there not? I guess not. Not the entire train's not covered in AC. It kind of reminds me a little bit of back home, though. 6. फेरी क्वीन एक्सप्रेस। अगर आप एक छोटे और रिफ्रेशिंग सफर पर जाना चाहते हैं तो ये ट्रेन आप ही के लिए बनी है। जी हाँ, दिल्ली से अलवर को जाने वाली फेरी क्वीन एक्सप्रेस कुछ ऐसा ही सफर करवाती है। सरिस्का नेशनल पार्क तक टूरिस्ट को ले जाने के लिए इस ट्रेन को शुरू किया गया था। 1800 के समय से चल रहा इसका इंजन इंडिया का सबसे पुराना ट्रेन इंजन है और इसलिए इस ट्रेन का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी दर्ज है। कई अवार्ड से सम्मानित ये ट्रेन का रहना और sorry, I had to pause that because that front part of the train looks like hair. Like that's the front part of the train's the face, and then the cabin behind it looks like hair. That looks really cool. खाना मुफ्त है। सरिस्का नेशनल पार्क की जंगल सफारी एक टूरिस्ट को ले जाना इस ट्रेन का मुख्य उद्देश्य है। 11,000 रुपए में ये 2 दिनों का एक सुखद सफर कराती है। बस बात ये है कि ये महीने में केवल 2 ही दिन चलती है और इसलिए आपको पहले ही टिकट बुक करवानी होगी। इस ट्रेन की बनावट इस प्रकार की गई है कि इसमें बैठने वाले सारे 60 पैसेंजर्स कांच के द्वारा आगे की ओर देख सकते हैं और इस ट्रेन की विशाल पेंट्री कार भी एक विशेष आकर्षण है। 5. गोल्डन चैरियट। पूरे साउथ इंडिया का टूर करना चाहते हैं? गोल्डन चैरियट से अच्छा और कोई तरीका नहीं है। पूरे दक्षिण भारत का टूर केवल 8 दिनों में कराने वाली ये ट्रेन वाकई में शाही है। 2008 में शुरू की गई इस ट्रेन में शाही बैठक, कई सारे रेस्टोरेंट्स और एक अत्याधुनिक जिम भी है। अगर आप लंबे सफर की वजह से थक चुके हैं तो इस ट्रेन का आयुर्वेदिक स्पा आपकी सेवा में हर समय हाजिर रहेगा। It's kind of crazy to think they have all this kind of services on a train. Like, I guess you never. Maybe it's me, because again, I've never been on a train. You don't expect to stay on a train for a couple of days to have like gyms and restaurants and whatever else. If you hop, I'm kind of the person that hops onto whatever I'm getting on to get to my destination and not to spend time getting to the destination. So when I do long trips, I tend to try to muscle my way through the entire trip so I can get to my destination and start whatever I want to do. But it's so weird to see like services, stuff like you're in a hotel. कोई शक नहीं, एशियाज बेस्ट लग्जरी ट्रेन का खिताब भी गोल्डन चैरियट के ही नाम है।
गोल्डन चैरियट के हर कोच का नाम कर्नाटक पर शासन करने वाली रियासतों पर है। बेंगलोर, मैसूर, हम्पी, गोवा, पुडुचेरी और मदुरई जैसी सारी मुख्य जगहों से होकर ये ट्रेन गुजरती है और इस ट्रेन का खर्च भी इसके जैसा शाही है। एक टिकट की कीमत 2,60,000। That's just large numbers, so I'm assuming the higher the number, the more expensive it is. It's logical speaking right there, but I'm sure that's expensive. Very expensive से for that matter. 4,30,000 रुपए है और गोल्डन चैरियट के 2 टूर पैकेज हैं, सर्दर्न स्प्लेंडर और प्राइड ऑफ साउथ। 4 I'll put it this way, I guess I'm taking the bus if I ever go there. Hey, be with the people, you know? Anyway, I don't know. I don't think I'm not the kind of person that would ride in a luxury train because you'd miss out on seeing the countryside, you know? You kind of want to be on something that you can stop by place and just go out and experience. A train is, again, I don't know how these trains, like if they stop in different cities or just major cities, but then you kind of skip the middle parts of the city to experience the land. So again, the downside of riding a train is the sheer fact that you have no control over your trip. You kind of have to stop where they stop. डेक्कन ओडिसी महाराष्ट्र और गुजरात के खूबसूरत स्थानों तक ले जाने वाली ये ट्रेन की बनावट किसी महल से कम नहीं है। नक्काशी का उपयोग और कई सारी सुविधाओं के साथ ये भारत की सबसे आलीशान ट्रेन में से एक है। सारी लग्जरी ट्रेन से अलग डेक्कन ओडिसी में लाउंज और पर्सनल कॉन्फ्रेंस कार की सुविधा भी है। तो अगर आप एंजॉयमेंट के बीच अपने काम को रोकना नहीं चाहते तो ये ट्रेन इस बात का खास ध्यान रखती है। रेस्टोरेंट से मिलने वाला मनपसंद खाना और म्यूजिक सफर को बेहद आरामदायक बनाते हैं। मुंबई के शोर से लेकर अजंता की गुफाओं तक, गोवा के बीचेस और नासिक के मंदिरों तक इस ट्रेन का सफर किसी सपने जैसा है। डेक्कन ओडिसी में डीलक्स कैबिन 4,20,000 से शुरू होते हैं और प्रेसिडेंशियल स्वीट की कीमत 9,24,000 है। तेज रफ्तार से चलने वाली ये ट्रेन हमेशा समय की पाबंद और हॉस्पिटैलिटी में आगे रहती है। 3 पैलेस ऑन व्हील्स। नाम की तरह ये ट्रेन एक चलता फिरता पैलेस है। राजस्थान भ्रमण के लिए इस ट्रेन को खास तौर पर बनाया गया है। महलों सी नक्काशी और खूबसूरत चित्रकारी इसकी पहचान है। मारवाड़ी पकवान और ठेठ मारवाड़ी हॉस्पिटैलिटी सभी यात्रियों का दिल खुश कर देती है। इस लग्जरी पैलेस का सफर नई दिल्ली से जयपुर और चित्तौड़ होते हुए जैसलमेर, उदयपुर और जोधपुर को जाता है। ट्रेन का लक्ष्य राजस्थान के सारे टूरिस्ट स्पॉट्स को कवर करना है। राजस्थान का टूरिज्म भी इस ट्रेन का खास प्रचार और देखभाल करता है। आपको कई विदेशी टूरिस्ट इस ट्रेन में नाच गाने और राजस्थानी खाने का लुत्फ उठाते दिखेंगे। इस ट्रेन में एक व्यक्ति के सफर का किराया 51,000 से 1,08,000 रुपए है। 2 राजस्थान ऑन व्हील्स। भारत की सबसे महंगी और आलीशान ट्रेन, जिसकी टिकट्स खरीदने के लिए शायद घर का कुछ सामान भी बेचना पड़ जाए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राजस्थान ऑन व्हील्स की, जिसमें एक I gotta pause it to look at the inside of the train. He's going pretty quick. Yes, we're talking about Russia. Looks so much like a restaurant. व्यक्ति के सफर की कीमत 3.5 लाख से 7.5 लाख रुपए है। आगरा के ताजमहल से लेकर वाराणसी के गंगा घाटों तक और खजुराहो के मंदिरों से राजस्थान के किलों तक ये ट्रेन। That looks really cool. I've always been kind of fascinated with castles when I was younger, and I kind of wanted to go visit a castle in England and stuff, but I'd just be happy enough to see a castle, or at least something with walls. Did this used to be like a castle or something? It's kind of odd that it has like those walls. Or maybe a city that's needed walls. भारत की अद्भुत। Sorry to deviate from the trains, but that just looks really cool. I'm looking, I'm scanning through and just looking at everything. And then it's so, again, so defendable because of the slope. People can't really climb that. Get back to the trains. सुंदरता को देखने का एक अमूल्य तरीका है। कई अवार्ड से सम्मानित ये ट्रेन वाकई में भारत की शान है। राजस्थान ऑन व्हील्स के 14 कैबिन्स में हर प्रकार की सुविधाएं हैं, जैसे जिम, स्पा, रेस्टोरेंट्स, फ्री वाईफाई और पर्सनल टीवी। ये कम समय में उत्तर भारत देखने का एक शानदार साधन है। अधिकतर विदेशी भारत को जानने और समझने के लिए इस ट्रेन को चुनते हैं।
और वे इस ट्रेन की मेहमान नवाजी को देखकर इसमें दोबारा आने के वादे करते हैं। 1. महाराजा एक्सप्रेस। महाराजा एक्सप्रेस इंडिया ही नहीं बल्कि वर्ल्ड की सबसे लग्जूरियस ट्रेन में से एक है। ये ट्रेन शाही अंदाज में भारत दर्शन के लिए खास तौर पर बनाई गई है। इसके अधिकतर यात्री दूसरे देशों के होते हैं और इसलिए इसकी मेहमान नवाजी देश के सबसे बेहतरीन दल के हाथों होती है। महाराजा एक्सप्रेस का सफर केवल अप्रैल से अक्टूबर तक किया जा सकता है। ट्रेन की कुल लंबाई आधा मील है और इसका नाम दुनिया की 5 सबसे खूबसूरत ट्रेन में गिना जाता है। ट्रेन के हर कोच का नाम कर्नाटक पर शासन करने वाली the little red thing that's coming in the back of the head, I really like that for some odd reason. I think that's really cool. I don't know what it represents. Maybe it's just a style, but it's really cool. रियासतों के नाम पर है। महाराजा एक्सप्रेस के हर यात्री को बार और लाउंज में कॉम्प्लीमेंट्री बियर, वाइन और स्नैक्स दिए जाते हैं। डीलक्स कैबिन्स, LED टीवीज, DVD प्लेयर्स, ये सब महाराजा एक्सप्रेस के हर कैबिन में होते हैं। इसके अलावा डाइनिंग हॉल जिसमें 40 यात्री एक साथ भोजन कर सकते हैं और अगर इतने से भी मन ना भरे तो आप इस ट्रेन की बुटीक में जाकर कुछ शॉपिंग भी कर सकते हैं जहां केवल सबसे बेहतरीन कलेक्शंस को रखा जाता है। महाराजा एक्सप्रेस A boutique in a train. That's crazy. के डीलक्स कैबिन्स की टिकट 3.5 लाख से शुरू होती है और प्रेसिडेंशियल स्वीट्स की कीमत 16 लाख रुपए तक की जाती है। तो क्या आप भी इन ट्रेन्स में से किसी पर सफर करना चाहेंगे? क्योंकि रेलवेज इन लग्जरी ट्रेन्स के किराए को 50% से कम करने का फैसला कर रहा है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। तब तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और देखिए हमारा वीडियो टॉप 10 ब्यूटीफुल ट्रेन राइड्स। Okay, so my question is, what can I ride for $5? Probably none of those trains. Oh, so wow, it's really like the train is becoming like its own city. You know, it has restaurants. The last train, the last train that explained had a shopping area. Mind you, it's like a gift shop. I'm pretty sure. Probably, I don't know. They didn't show it. But they didn't say that about any other trains. That's the only train that I think, unless I missed it, that had a shopping center in it, or a shopping area. So, my gosh. The US, trains are mostly transporting goods across long distances, and not every place has a train. And was it New York? It's a public transportation to get from one place to another, and from what I'm hearing, it smells like pee in those trains. So it's not meant to be a luxurious train. It's public transportation. I mean, what do you expect, I suppose? And then I've ridden bus, let's say to from one part of the country to another part in my birth country, not in the US. And whenever it said AC in the train, it made me think of that because when we ride those bus, there's no AC. You had to roll down the window if you wanted some wind blowing. And when I rode on a bus with an AC, I was like, holy crap, this is luxurious. And AC in a bus? Are you kidding me? Nice, cool air? Dude, that was amazing. Riding a bus with AC and a TV in it. Like royalty right there. And whenever I was growing up, in a way. Otherwise, you know, taking 10 hours, 12 hours on the bus, no AC is normal. So whenever they talked about the train, it made me think about that. My trips, how I don't know if all trains here have AC. You only said that one train had AC. Every other train, it might have missed it, might have not, didn't have AC. So I don't know. Let me know. I guess, is that a normal thing? I assume most passenger trains in the US have AC. It's kind of, I'm sure, become the standard now. But, you know, I wouldn't necessarily sacrifice so much of old trains to update them to have AC, just because I think the history of the train alone is much more valuable than putting AC, reconfiguring the train to have AC in it. Kind of like, especially was it one of the trains has the oldest train engine. One of the explanations said, and the other one was the oldest train. And I think the oldest train engine had a Guinness Book of World Records in there. It's registered.
So anyways, that was interesting. Just a little bit of a break from ways of life and just to enjoy a little bit of things around the world. Anyways, that's my reaction to the top 10 most luxurious train in India. Be amazed. If you like my content, please consider subscribing. Thumbs up, thumbs down below. Thanks for watching. I'll see you in the next vid.